हेलो फ्रेंड्स, सीएनसी हब इंडिया यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम एक बार फिर हाजिर हैं आपके सामने एक नई टेक्निकल वीडियो लेके। दोस्तों, हम सीएनसी हब इंडिया यूट्यूब चैनल पर सीएनसी, वीएमसी और डेल कैम से रिलेटेड प्रोग्रामिंग की वीडियो डालते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे जो सब्सक्राइब के साथ में घंटी है, इस घंटी को जरूर दबा लें। इससे आपको हमारी आने वाली नई वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे G32 सिंगल लाइन थ्रेडिंग की साइकिल के बारे में। दोस्तों, आज हम जो यहाँ ये थ्रेडिंग साइकिल आपको बताएंगे, ये अगर मैं बात करूं तो ये सिर्फ फानुक के लिए मैं बता रहा हूं। G32 हम ज्यादातर फानुक में यूज करते हैं, फानुक में भी, मजाक में भी यूज करते हैं। सीमेंस में हम G33 यूज करते हैं सिंगल लाइन थ्रेडिंग साइकिल के लिए। उसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे कि सीमेंस में किस टाइप से G33 में ये काम करती है। अभी हम आज हम आपको बताते हैं G32 में सिंगल लाइन थ्रेडिंग साइकिल फानुक में कैसे काम करती है और ये G01 से कैसे डिफरेंस होती है। दोस्तों, एक इंट्रो का क्वेश्चन भी होता है। दोस्तों, इंट्रो में कई बार ये पूछ लिया जाता है कि आपको वो मैं आपको लास्ट में बताता हूँ कि G32 के ऊपर इंट्रो के लिए क्या क्वेश्चन बनता है। वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लास्ट तक वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों, अभी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक ड्राइंग को इंपोर्ट करते हैं। ये कोई भी ड्राइंग है दोस्तों, इसकी जो थ्रेड की डेप्थ है वो 50 mm है। दोस्तों, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये 50 दे रखा है एरिया, यहाँ से यहाँ तक इसका 50 है। जो इसका मेजर डायमीटर है वो दे रखा है 30 और इसकी जो पिच है ये दे रखी है 1.5 पिच होती है। दोस्तों, एक यहाँ से इसके सेंटर से लेके दूसरे के सेंटर तक के बीच का डिफरेंस तो पिच होती है। दोस्तों, जैसे मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिफरेंस ये पिच होता है, इसको हम पिच बोलते हैं। ये इसमें एक्चुअली दोस्तों जो थ्रेड मांग रखी है वो M30 × 1.5 की मांग रखी है। तो सिंपल सा फार्मूला है दोस्तों, मेजर डाया में से माइनर डाया, ये ओडी के लिए हमें माइनर डाया चाहिएगा। दोस्तों, माइनर डाया कम चाहिएगा तो 1.5 इसमें से रिड्यूस कर लेंगे। तो इसका मतलब कि हमारा जो मेजर डाया है वो 30 का होना चाहिए और जो माइनर डाया है जहां तक हम थ्रेड को बढ़ाएंगे वो बढ़ाएंगे 28.5 तक। तो आइए चलते हैं। सबसे पहले हम देते हैं प्रोग्राम नंबर फानुक के लिए। ये हमारा प्रोग्राम नंबर है और 1111। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट N1 हमारा सीक्वेंस नंबर है। उसके बाद नेक्स्ट G28 U0.0 W0.0, ये दोस्तों होम पोजीशन के लिए यूज होती है कमांड। उसके बाद नेक्स्ट है T0202, ये दोस्तों टूल चेंज है और इसके साथ में ऑफसेट की वैल्यू है। नेक्स्ट G97 S1500 M03, ये भी दोस्तों स्पिंडल रोटेशन के लिए यूज होती है ये कमांड। उसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों M08 कूलेंट ऑन के लिए यूज करते हैं। उसके बाद G0X30 और MZ2.0, इसका मतलब क्या है कि दोस्तों मैंने यहाँ पे मतलब Z का X का और Z का X का और Z का 0 पॉइंट कहाँ पे है दोस्तों, वो पॉइंट है यहाँ पे। तो यहाँ पे तो मैंने इसको रोका कहाँ पे, यहाँ पे Z में 2.0 यहाँ पे और X में ये 30 पे। तो ये इसको यहाँ पे इस पॉइंट पे रोक दिया इतनी बार ताकि ये कहीं पे भी स्ट्राइक ना करे और टूटे ना। उसके बाद दोस्तों G32 Z माइनस के 50, यहाँ से कमांड दी G32 की, G32 Z माइनस के 50 और फीड 1.5 की। उसके बाद दोस्तों यहाँ से यहाँ आने के बाद मैंने दोबारा से इसको हवा में मूव किया, G0X 31.0 और Z2.0, यहाँ से मैंने दोबारा से इसको यहाँ पे लेके गया। मैं यहाँ से ये इस टाइप से यहाँ से टेपर में जाएगा। दोस्तों, आप इसको डायरेक्ट यहाँ से पहले X में मूव करके फिर Z में मूव कर सकते हो और इसको यहाँ से भी मूव कर सकते हो दोस्तों, क्योंकि ये 1 mm गैप दे दिया है तो इस वजह से ये यहाँ से भी इजीली मूव हो जाएगा 1 mm गैप में। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट लाइन आएगी यहाँ से X29.9, इसका मतलब क्या है कि हमने यहाँ से 100 माइक्रोन का एक कट के लिए, अगर एक कट के लिए पोजीशन दिए। दोस्तों, हमने क्या किया G32 में पोजीशन कट लगाया, उसके बाद दोबारा से पोजीशन पे लेके गए बैक
उसके बाद दोबारा से पोजीशन दी नेक्स्ट कट के लिए, उसके बाद दोबारा से G32 चलाएंगे इस टाइप से। ये दोबारा से G32 है दोस्तों, Z- की 50 और फीड 1.5 की। उसके बाद दोस्तों G0X31 Z2.0 वही ऐसे पीछे लेके जाएंगे। उसके बाद फिर नेक्स्ट हम देंगे G0X29.8, ये हमने यहाँ पे दोबारा से इसको यहाँ पे पोजिशन करवा लिया। 0.1 mm की जो डेप्थ है हम इसके कट लेते हैं दोस्तों 28.5 mm तक। हम कंटिन्यूस टाइप से कट लेंगे दोस्तों सिंगल ब्लॉक में, इसीलिए इसको सिंगल लाइन थ्रेडिंग साइकिल बोला जाता है, क्योंकि ये एक एक लाइन करके थ्रेडिंग के लिए यूज होती है दोस्तों। अब ये दोबारा से फिर G32 में कट लगाया, उसके बाद ये फिर दोबारा से इसको पोजीशन ली 29.7 पे। उसके बाद ये दोबारा से फिर कट लगाया, उसके बाद फिर दोबारा से 29.6 पे पोजीशन ली, उसके बाद ये दोबारा 29.5 पे पोजीशन ली। अब उसके बाद यहाँ पे दोस्तों फिर कट लगाया, फिर कट लगाने के बाद यहाँ पे 29.4 पे पोजीशन ली, उसके बाद फिर 29.3 पे पोजीशन दी, फिर कट लगाया, फिर 29.2 पे पोजीशन, फिर कट लगाया, फिर 29.1 पे पोजीशन, फिर कट लगाया, फिर 29 पे पोजीशन, फिर कट लगाया, फिर यहाँ पे 28.9 पे पोजीशन, फिर कट लगाया, फिर कट लगाने के बाद फिर 28.8 पे पोजीशन, फिर कट लगाया, फिर 28.7 पे पोजीशन, फिर कट लगाया, फिर 28.6 पे पोजीशन, उसके बाद फिर कट लगाया, फिर 28.5 पे पोजीशन और 28.5 तक दोस्तों हमारा आ चुका है। उसके बाद फिर कट लगाया और दोबारा से फिर 28 पोजीशन पे दी, कट के लिए पोजीशन दिए। दोस्तों आप इस चीज को ध्यान दीजिए, इस चीज को समझिए कि दोबारा से फिर 28.5 पे दोबारा फिर कट लगा रहे हैं, उसके बाद फिर कट लगाया, फिर 28.5 पे कट लगाया, उसके बाद फिर दोबारा फिर 28.5 पे कट लगाया। दोस्तों ये जो हमने लास्ट के 3 कट लगाए हैं 28.5 पे, इनको बोलते हैं स्प्रिंग पासेज। ये हमेशा थ्रेडिंग के बाद में लगाने के लिए होते हैं, लगाए जाते हैं माइनर डाया के ऊपर, ताकि आपका गेज इजीली जाए और आपको थ्रेडिंग में कोई प्रॉब्लम ना आए, कहीं पे कोई बर वगैरह ना आ रहे हैं, इसलिए स्प्रिंग पास हमेशा यूज करते हैं। और कई बार चैम्फर लगाते हैं जब, तो उसके बाद फिर दोबारा से फिर थ्रेडिंग टूल लाके दोबारा से फिर स्प्रिंग पासेज लगाने होते हैं दोस्तों, चैम्फर के बाद में, अगर आप बीच में चैम्फर यूज कर रहे हैं तो। उसके बाद दोस्तों यहाँ से हम हवा में लेके गए G0X0 Z0, हाँ भाई। उसके बाद दोबारा से फिर इसका हमने यहाँ से होम पोजीशन पे लेके जाएंगे दोस्तों। और होम पोजीशन से ले जाने के बाद में दोस्तों इसको दोबारा से फिर हम M05 दोस्तों हम किसके लिए यूज करते हैं, स्पिंडल स्टॉप के लिए कमांड को यूज करते हैं M05 को। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे, अब मैं दोस्तों आपको बताता हूँ कि हम G32 को यूज क्यों करते हैं, G01 को यूज क्यों नहीं करते। हम G01 को भी तो यूज कर सकते हैं। हम G01 को इसलिए यूज नहीं करते दोस्तों इसके अंदर, क्योंकि G01 को अगर हम यूज करेंगे, हम G01 से भी थ्रेडिंग कर सकते हैं। अगर हमारी फीड 100 पे है, सपोज करो मशीन में हमारी फीड 100 पे है और मैं G01 का प्रोग्राम बना देता हूँ और थ्रेडिंग करता हूँ, तो वो हो जाएगी, नो डाउट दोस्तों। इंटर में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि आप G01 में थ्रेडिंग क्यों नहीं कर सकते। अब मैं दोस्तों बताता हूँ, अगर हम G01 में थ्रेडिंग करेंगे और आपकी जो पिच है वो कम हो जाएगी, कोई भी आपका जो फीड वाला, जो आपकी फीड 100 पे है, अगर कोई इस फीड को 90 पे कर देता है, तो 90 पे करने के बाद दोस्तों आपकी जो थ्रेड की पिच है वो चेंज हो जाएगी, और कोई उसको 80 पे कर देता है तो चेंज हो जाएगी, कोई उसको 95 पे भी कर देता है दोस्तों तो भी वो चेंज हो जाएगी। तो इसीलिए दोस्तों हम ज्यादातर G32 का ही यूज करते हैं, G01 का यूज नहीं करते, क्योंकि अगर G01 का यूज करेंगे तो उससे दोस्तों
हमारी थ्रेडिंग सही नहीं होगी और हमारे रिजेक्शन बनने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो पे कमेंट कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।